हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों, आज हम नेकफ एसएफ सिरप के बारे में जानकारी लेंगे। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे नेकफ एसएफ सिरप के उपयोग, कंपोजिशन, डोसेज और साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। दोस्तों, सबसे पहले हम इस सिरप के मैन्युफैक्चरर, पैकिंग और प्राइस और अवेलेबिलिटी को जान लेते हैं। नेकफ एसएफ सिरप को अल्केम फार्मा कंपनी ने बनाया है। अल्केम फार्मा एक बहुत ही जानी मानी कंपनी है जिसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल हैं। 100 ml के पैकिंग में आपको 121 रुपयों में सभी मेडिकल शॉप्स में ये आसानी से अवेलेबल हो जाती है। नेकफ एसएफ सिरप डेलीशियस मैंगो फ्लेवर भी उपलब्ध होती है और ये शुगर फ्री होती है। चलिए अब हम इस सिरप के कंपोजिशन को जान लेते हैं। नेकफ एसएफ सिरप में लिवोक्लोपेरास्टिन फेंडिजोएट नामक सॉल्ट होता है जो 35.4 मिलीग्राम की मात्रा में होता है। लिवोक्लोपेरास्टिन फेंडिजोएट एक एंटी टिश्यू यानी कफ सप्रेसेंट है जो खांसी को दबाती है। अब हम नेकफ एसएफ सिरप के उपयोग जान लेते हैं। नेकफ एसएफ सिरप का उपयोग सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। मस्तिष्क में स्थित खांसी को जिम्मेदार सेंटर्स को के एक्शन को ब्लॉक करके ये काम करती है जिससे खांसी दब जाती है। राइनाइटिस या राइनोसाइनोसाइटिस से होने वाली सूखी खांसी, अस्थमा या एलर्जी से होने वाली सूखी खांसी, स्मोकर्स में होने वाली सूखी खांसी जिसे स्मोकर्स कफ कहते हैं, या सर्दी में गले में खराश होकर होने वाली सूखी खांसी के इलाज के लिए नेकफ एसएफ सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा किसी भी तरह की सूखी खांसी को कम करने के लिए नेकफ एसएफ सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। नेकफ एसएफ सिरप को हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लेना है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों में इसका उपयोग नहीं किया जाता। बड़ों में 5 ml दवा दिन में 2 बार खाने के बाद दे सकते हैं। गर्भवती महिला और स्तनपान कराने वाली महिलाओं में इसका उपयोग नहीं किया जाता। रात के समय ड्राइव करने वाले या हेवी मशीनरी चलाने वालों के लिए इसका उपयोग नहीं किया जाता। चलिए अब हम इसे लेने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो जान लेते हैं। नींद आना, चक्कर आना, सर दर्द, मतली, उल्टी, दस्त जैसे साइड इफ़ेक्ट्स आपको हो सकते हैं। इसलिए इस सिरप का उपयोग हमेशा आपने डॉक्टर की सलाह से ही करें। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और मेडिसिन की जानकारी के साथ। धन्यवाद।